अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुश्ताक अहमद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मुश्ताक ऑटो सर्विस। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारे पास एक बाइक है चाइना की। जब इसे स्टार्ट करते हैं तो इसमें वक्फे से कुछ अजीब सी आवाज़ आती है। टैपट की आवाज़ तो है इसमें, लेकिन कुछ और भी इसमें अजीब सी आवाज़ आती है। वो स्टार्ट करके चेक करते हैं और इसमें फ़ॉल्ट जहाँ पे आया है वो मैंने महसूस तो कर लिया है, लेकिन मैं आपको दिखाना चाहता हूँ ताकि आपको भी समझ में आ जाए। तो ये बाइक है हमारे पास, इसे स्टार्ट करके चेक कर लेते हैं। तो इसमें हल्की फुल्की आवाज़ जो है वो क्लच बक्से वगैरह की भी है, लेकिन कुछ कभी कभी ना थोड़े वक्फे से यहाँ से कुछ आवाज़ महसूस होती है। हल्की हल्की रेसें दे छोड़े, ये देखें यहाँ किड़किड़ की आवाज़ पैदा होती है। जब रेस छोड़ते हैं फिर किड़किड़ की आवाज़ पैदा होती है यहाँ पे। तो पहले हम इसके टैपट चेक कर लेते हैं। टैपट भी हल्के फुल्के इसके लूज़ हैं, टैपट की भी आवाज़ है, लेकिन एक जो और आवाज़ आ रही है यहाँ पे वो हमने देखनी है इसमें किस चीज़ का फ़ॉल्ट है। यानी केम के करीब मुझे ये आवाज़ महसूस हो रही है। तो ये खोलें भी, इसका ये कवर भी खोल दें। ये गोल्ड इसकी हेड की टिक्की भी खोल के चेक कर लेते हैं, साथ में टैपट भी चेक कर लेते हैं हम। तो टैपट हमने करने हैं 5 नंबर गेज से चेक। तो टैपट थोड़े बहुत लूज़ हैं, हल्के लूज़ हैं टैपट, मतलब कुछ ज़्यादा लूज़ नहीं है, हल्के लूजिंग है इसमें। तो यहाँ पे देखें दोस्तों, क्या है इसमें कि हमने इस साइड से जो आवाज़ महसूस हो रही है, मुझे लग रहा है कि इसके बैरिंग ख़राब होंगे, लेकिन बैरिंग तो इसके ठीक है, बैरिंग में तो मसला नहीं है, लेकिन टाइमिंग का कोई इशू होगा। यहाँ पे देखें, टॉप पे लाएं ज़रा, यहाँ टॉप पे करके अगर हम देखते हैं तो टाइमिंग भी इसकी तकरीबन ठीक है, टाइमिंग का इशू भी नहीं है। लेकिन मसला इसमें क्या है कि हाँ, मसला इसमें ये देखें दोस्तों, यहाँ पे इसके जो ये टीथ हैं इसके गरारी के, तो ये दिखाएं ज़रा करिए, यहाँ से दिखाएं ऐसे। ये देखें दंदे जो हैं इसके, कुछ दंदे इसके ख़राब हैं, कुछ बारीक हैं, कुछ मोटे हैं। तो मेरे ख़्याल से इस चीज़ की आवाज़ आती है यहाँ पे। तो ऐसे भी कुछ आवाज़ महसूस हो रही है हिलाने से। तो हम ये खोलते हैं गरारी, इसके 9 नंबर के बोल्ट हैं, ये खोल लेते हैं। और ये गालबन 8 नंबर का एक लगा हुआ है इसमें। तो ये खोल के दोस्तों हमने बाहर निकालनी है गरारी इसकी, और फिर चेक करते हैं कि इसमें मसला है क्या। हाँ, तो दोस्तों इसमें ये देखें, यहाँ पे नीचे की साइड में कर लें, यहाँ पे ज़रा आसानी सही नज़र आ जाएगी। इसके ये दंदे जो हैं बिल्कुल एक साइड से डैमेज हो चुके हैं, जिस तरह चैन की स्प्रॉकेट जो है वो स्लिप हो जाती है, और एक साइड से कुछ बेहतर है, एक साइड से बिल्कुल ख़राब हैं। तो इस तरह ख़राब होने की वजह से ये दंदे जो हैं, चैन की टाइमिंग चैन की जो है उसमें फिसलने की आवाज़ आती होगी, टिक टिक की किड़किड़ की आवाज़ आती है जब हम रेस दे के छोड़ते हैं उस वक़्त। तो हमने क्या करना है कि ये गरारी जो है इसकी हमने तब्दील कर देनी है। ये ज़्यादा महंगी गरारी नहीं है, बिल्कुल सस्ती है, 100 रुपये की आपको मिल जाएगी, 100-150 की, जो भी आपको आसानी से मिले आप डाल लें। हमारे पास यहाँ पे क्राउन की गरारी है, तो हम ये क्राउन की गरारी इस्तेमाल कर रहे हैं। तो JH70 इसमें टाइप डलेगी, ये देखें, CRLF के ऊपर आपको स्टैम्प भी मिल जाएगी, और बिल्कुल बेहतरीन गरारी है ये देखें, यहाँ इसके दंदों के मुकाबले में इसके दंदे बड़े सॉफ्ट हैं, चैन जो है बिल्कुल नरम चलेगा इसमें, साइज़ भी इसका बिल्कुल ठीक होगा, साइज़ में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो फिटिंग में भी कोई मसला नहीं है। तो इस तरीके से आप जो है ये गरारी अगर तब्दील कर दें तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि इसकी आवाज़ जो है वो ठीक हो जाएगी, इसमें से जो एक्स्ट्रा आवाज़ आ रही है वो नहीं आएगी। तो हम बहरहाल ये फ़िट करते हैं, क्योंकि गरारी इसकी ख़राब है तो तब्दील करनी है, आवाज़ हटे ना हटे। और केम के बैरिंग भी चेक कर लें घुमा के, केम के बैरिंग भी कोई इतनी ज़्यादा इसमें रड़क वगैरह महसूस नहीं हो रही है। तो बहरहाल हम इसे टॉप पे करते हैं, टॉप पोजीशन पे करके तो गरारी को करेंगे फिट। यहाँ पे हाथ रखें बेस,
ये टॉप का निशान है, यहाँ पे ये टी के साथ वाली लकीर है, यहाँ पे इसको सेट करना है। और ये हेड के निशान के सामने यहाँ पे ये जो आपका डॉट का निशान है ये वाला ये होगा, ये देखें ये निशान इसके सामने होना चाहिए। तो बस इसको सामने रख के आपने लगा देना, लगा के फिर चेक कर लें। मेरा ख्याल है नीचे चली गई है, एक स्टेप नीचे है तो इसको ऊपर कर देना, एक स्टेप इसको गरारी को दोबारा बाहर निकालेंगे और ऊपर की साइड से चैन को इस तरह एक धंधा घुमा के लाएंगे तो ये ऊपर चली जाएगी, खुद ब खुद ऊपर चली जाएगी। ये देखें, तो ये हमारा निशान है, तो इसके सामने तकरीबन ये निशान हमारा आ गया। तो टाइमिंग यहाँ पे इस तरह सेट करते हैं। टाइमिंग का तरीका भी आपको पहले से पता है, जिन दोस्तों को नहीं पता वो भी सीख लेते हैं इस तरीके से। बोल्ट हमने कर देने हैं तीनों टाइट। टाइट करने के बाद हम इसके टैपर भी एक दफ़ा एडजस्ट कर लेंगे। दोबारा तसल्ली कर लेते हैं। ये यहाँ पे इसकी टॉप का निशान बिल्कुल सामने है, हेड के टॉप के निशान के सामने गरारी का। और ये हम इसकी कवर जो है, टिक्की जो है इसकी लगा देते हैं, टाइट कर देते हैं। जैन इसका चेक कर लें, अगर ख़राब हो जाए तो इसको तब्दील कर देना है। टाइट कर दें। तो ये टाइट करने के बाद हमने इसके टैपर एडजस्ट कर देने हैं। एडजस्ट करने के बाद फिर हम इसकी साउंड दोबारा से स्टार्ट करके चेक कर लेते हैं कि वो अब दोबारा आ रही है कि नहीं आ रही। 0.05 की गेज से आपने इसके टैपर एडजस्ट करने हैं। बिल्कुल नॉर्मल स्लाइड फिट होनी चाहिए इसके अंदर। अगर ये गेज इसमें टाइट हो तो ये आप थोड़ा सा इसको लूज़ करके फिर दोबारा टाइट करें। तो ये देखें यहाँ नॉर्मल टाइट फिट आ रही है, लूज़ यानी कि है इसमें स्लाइड फिट। ऐसे तो इस तरीके से हमने नीचे वाला भी चेक कर लेना है। तो ये भी यहाँ पे दोस्तों सेट हो चुका है। हल्की हल्की लूजिंग थी, इनकी आवाज़ वैसे इतनी ज़्यादा पैदा नहीं होती, लेकिन जो वो आवाज़ आती थी जब हम रेस छोड़ देते थे उस वक़्त, जब इंजन स्लो हो रहा होता था तो वहाँ पे जो है ये जाके आवाज़ आती थी इसमें। तो टैपर कवर को हमने टाइट कर देना है। टैपर कवर टाइट करने के बाद हम बाइक को स्टार्ट करके चेक कर लेते हैं। तो बाइक को स्टार्ट करें भाई। तो यहाँ पे दोस्तों आवाज़ जो है वो काफ़ी बेहतर हो चुकी है इसकी। रेस दे के छोड़े ज़रा, रेस दे के एक दफ़ा। छोड़े, रेस छोड़े। तो दोस्तों यहाँ पे जो आवाज़ आ रही थी जब हम रेस दे के छोड़ते थे तो उस वक्त यहाँ पे किड़किड़ की आवाज़ आती थी। तो इसमें यही मसला है कि इसकी ये केम स्प्रॉकेट जो है, इसके दंदे जो हैं वो डैमेज हो चुके हैं। दंदे डैमेज होने की वजह से ये मसला जो है यहाँ पे आ रहा था। तो इस तरीके से जब भी आप बाइक का काम करें, टाइमिंग चेन वगैरह चेंज करें तो उस वक्त ऐसी चीज़ें चेक कर लें, इनको तब्दील कर दें ताकि ये मसला दोबारा से ना आए। तो यही थी हमारी आज की वीडियो। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।